जब बर्ड्स की कॉलोनी में ब्रीडिंग हो रही होती है तो कॉलोनी के अंदर मटकियों में बहुत सारे अंडे और बच्चे देखने को मिलते हैं। तो हुआ ये कि जैसे ही हम कॉलोनी में पहुंचे तो मटकियों के अंदर बहुत सारे बच्चे थे, जिनमें से देख सकते हैं आप ये एक बच्चा बहुत ही ज़्यादा भूखा था और इसके माँ बाप ने इसको कुछ भी नहीं खिलाया था। तो मैंने सोचा दोस्तों इसका पेट भरा जाए किसी तरह से। तो इतना ज़्यादा छोटा बच्चा होने के कारण हम इसे हाथ से फीडिंग नहीं करा सकते थे, तो हमने इसी साइज़ के बच्चे कॉलोनी में दूसरी मटकी में ढूंढे और उसको उठाकर दूसरी मटकी में शिफ्ट कर दिया। अब सबसे बड़ा चैलेंज ये था कि ये दूसरी मटकी की माँ इसको खाना खिलाएगी या फिर नहीं। तो देख सकते हैं ये बाहर बैठी हुई है और अब ये चली गई है मटकी के अंदर और देखा हमने यहाँ पर ये उस बच्चे को फीडिंग कराना स्टार्ट कर देती है। थोड़ी ही देर के बाद जब हम उस बच्चे को हाथ में उठाकर देखते हैं तो आप देख सकते हैं बच्चे का पेट एकदम फुल भरा हुआ है और इस माँ ने उसको खाना खिला दिया। तो दोस्तों कैसा लगा वीडियो, लाइक करके और कमेंट करके जरूर